भाई ये हेलमेट है, इसमें हमने सेट करना है क्या बोलते हैं, फ़ोन स्टैंड प्लस माइक सिस्टम और एक हवा जो आती है एयर, तो उसके लिए हमने नीचे से सेट करना है जो मास्क का इसका बना के सेट करना है। तो लेट्स स्टार्ट। ये हेलमेट है, इसके नीचे सेट करना है, ये वाला उतार देना है। ये कपड़ा वो यहाँ से जाएगा, यहाँ से इतना ताकि नीचे से जो भी हवा वगैरह वो माइक पे ना लगे। और माइक को मैंने अभी पहले कर लिया, ये लगी है मैंने कॉटन, ताकि दूर की आवाज़ ना जाए और अपनी जाए, क्योंकि हवा का जो आवाज़ आती है तो वो बहुत ख़राब आती है, इसलिए मैंने ये सेट कर दिया। ये कॉटन का, ये देख लो। भाई ये इसके ऊपर रख के मैं टाइट कर रहा हूँ, देखता हूँ अगर हो गया, क्योंकि आवाज़ आती है अंदर, तो ये थोड़ा सा नीचे तक रहेगा, गले का आएगा बहुत ज़्यादा। तो इसका कर रहे हैं इधर इतना, ये तो इस तरह सेट मुझे लगता है आ जाएगा। लेकिन एक प्रॉब्लम, ये तो आ जाएगा सेट, खींच के हो जाएगा सेट, लेकिन मुझे प्रॉब्लम एक ये है कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो इसकी ये है ना, ये खींच के फिर उसको ढीला कर देंगे एक भाई ये हमारा सेट हो चुका है। तो अब हम इसको करेंगे इसके नीचे से, तो इसको नीचे से करके ऊपर से वो लगानी पड़ेगी, इसको टाइट कर लेंगे। ये टाइट मेरा भाई ये सेट हो चुका है हमारा। तो ये जो है ना, अब देख लो शीशा जो है ये पूरा सही से बंद हो रहा है। अगर मैं इसको करता ना यहाँ से बंद, बाहर से लेके जाता, तो ये बाहर से, तो शीशा जो है ना इसका ये पूरा बंद नहीं होता। एक सेकंड, ये अब देख लो ये पूरा बिल्कुल सही से बंद हो रहा है। वैसे मैंने पहले भी सेट किया था, तो उस तरह इसमें बहुत ज़्यादा बाहर में यहाँ से गैप आता था, यहाँ इतना खुलता था। तो अब ये देख लो इतने इसमें से कितनी हवा जा सकती है अंदर। हमने ये सेट करना है, उसके बाद ये सेट हो जाएगा इंशाल्लाह, 5-6 मिनट लगेंगे। उसके बाद आपको बताएंगे माइक सेट करने का सिस्टम सारा। ये थोड़ी थोड़ी सोल्यूशन लगानी है बस, यहाँ से तो थोड़ा सा ऊंचा रहेगा, क्योंकि ये जो है इसके अंदर से लेके गया हूँ मैं। तो ये मुझे मुझे अच्छा लगा यार, अंदर से ठीक है, अच्छा लगेगा। लेकिन अब ये ढीला हो गया तो फिर मुझे प्रॉब्लम बनेगी बहुत ज़्यादा, लेकिन ढीला तो होगा नहीं इंशाल्लाह। भाई मैंने एल्फी डाल दिया, तो अब ये थोड़ा सा सूख जाए, ये पूरा सेट हो जाएगा। तो मैं सोचा था उधर ऊपर एल्फी लगा था, लेकिन नहीं, ढीला हो गया तो फिर दिक्कत करेगा बहुत ज़्यादा, ढीला नहीं होना चाहिए। तो अब ये सूख जाए, अभी सूखा नहीं है यार, ये वापस ऊपर आता है, अभी सूखा नहीं है। सूख जाएगा तो फिर मैं इसको छोड़ दूँगा, फिर आगे माइक वगैरह भी सेट करेंगे हम। भाई ये भी हमारा कुछ सेट हो गया कुछ इस तरह से। तो अब हमने करना माइक सेट, तो ये भी हो गया, ये सेट कर दिया हमने। तो माइक सेट करना है अब, तो ये साइड के रखे हुए उतार के नीचे। भाई ये सब मैंने कार्टन वगैरह सेट कर लिया है। तो अब इसका ये करना है, ये मुझे अल्फी लग गई है कितनी सारी। तो अब ये सेट करेंगे, हमारा सेट हो गया। तो ये जो वाइट वाइट देख रहे हो, ये मैंने माइक सेट किया है। भाई ये हमारा सेटअप हो गया है, ये हमारा कैमरे के लिए। तो और ये हमारा ये जो शीशा ये पूरा बंद हो रहा है इधर तक। तो उसके बाद हमने ये जो है नीचे ये सेट किया, आपको मैंने बताया भी है। दूसरा हमने जो ये माइक है, तो ये इसको इस तरफ सेट किया है। तो ये जो है ना, ये वाइट वाइट ये हमारा माइक है। तो ये मैंने इसलिए इस तरफ रखा ताकि जो आवाज़ हमारी आवाज़ है सामने माइक रहेगा, तो उसकी वजह से जाहिर सी बात है, अगर हमारा माइक सामने है तो हमारे मुंह से जो भी हवा निकलेगी तो वो सीधा जाएगी माइक पे, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम आएगी। इसलिए साइड में रखा माइक की मैंने इसके ऊपर एक्स्ट्रा कार्टन लगा के, ताकि जो हमारी नीचे हवा की जो आवाज़ है वो ना आए, खाली हमारी बातों की आवाज़ पहुँचे, ज़्यादा एक्स्ट्रा आवाज़ ना हो। तो ये हमारा सेटअप हो चुका है। थैंक यू भाई, आप सपोर्ट करो तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, सपोर्ट करो भाई। थैंक यू, अल्लाह।